कुत्ते चल हट यहाँ से। बेटा ये जगह बहुत अच्छा है, चलो यहाँ पर सेल्फी लेते हैं। मम्मी इस तरह से फोटो लो। अरे बाप रे, बच्चे की तरफ तो पत्थर आ रहा है, मुझे उसे बचाना होगा वरना बच्चे को चोट लग जाएगी। अरे बच्चे हट जाए यहाँ से। मम्मा आंटी मेरी मदद करो वरना मैं मर जाऊंगी। मैं मरना नहीं चाहता। अरे बाप रे, ये पागल कुत्ते मेरे बेटे के साथ क्या किया। अच्छा वो पत्थर के नीचे दब गया। चल बेटा यहाँ से। आंटी कहाँ जा रहे हो, मेरा भी मदद कर दो ना, मैंने आपकी बेटे की जान बचाई। ये क्या यार, मैंने उनकी बेटे का जान बचाई और आंटी मुझे मरने के लिए छोड़ के चला गया। दोस्तों ये आंटी ने सही किया, प्लीज कमेंट में बताना और हाँ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब भी कर देना।